बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, वेलकम बैक टू माय चैनल मरदान कार्स अपडेट। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। एक नई वीडियो के साथ हाजिर है। जिस तरह आप स्क्रीन पे देख रहे हैं GLI 1.3 इस्लामाबाद की रजिस्टर्ड है और F8 इस्लामाबाद में आपको मिल जाएगी। इसका कलर आप देख रहे हैं। इसके आउटर लुक की बात करते हैं तो गाड़ी बिल्कुल नीट क्लीन साफ़ सुथरी है। नो डेंटिंग और कोई टचिंग वगैरह नहीं है। नॉन एक्सीडेंटेड गाड़ी आपको मिल रही है और इसके सारे डॉक्यूमेंट्स आपको ओरिजिनल मिल जाएंगे। ओरिजिनल नंबर प्लेट्स और इस गाड़ी के टोकन जून 2022 तक पेड है। ये गाड़ी बिल्कुल अपने ओरिजिनल कंडीशन में है और आर्मी ऑफिसर के यूज़ में है। उसके नाम पर भी है रजिस्टर्ड। बिल्कुल न्यू टायर्स, वेल मेंटेन और बिल्कुल वन हैंडेड यूज़ ऑटोमेटिक गियर ट्रांसमिशन के साथ आपको मिल रही है। 1300 सीसी का इंजन है और इसके डिफरेंट साइड से आप इसके स्नैप्स देख सकते हैं। जहां पर नीड हो तो मैं आपको जूम करके भी दिखाता हूं। तो ये गाड़ी का इंटरनल लुक है, ये साइड लुक है। तो ये गाड़ी फुली ऑटोमेटिक है और सारे डॉक्यूमेंट्स, हर एक चीज़ नॉन एक्सीडेंटेड, बिल्कुल फ्रेश गाड़ी है। और इसके माइलेज, सस्पेंशन और कोई वर्क रिक्वायर्ड नहीं है। बिल्कुल नॉइज़लेस इंजन और वाटर थ्रोइंग इंजन, हीटिंग कूलिंग सिस्टम बिल्कुल परफेक्ट है। आप जो है ना इसका डिफरेंट साइड से इसके लुक्स देख सकते हैं। तो गाड़ी की डिमांड है साढ़े 24 लाख रुपए इसकी डिमांड है। आप फिर उसको बैठ के कम कर सकते हैं, लेकिन ओनली सीरियस बायर्स कांटेक्ट करें। आप इस टाइमिंग के बाद रब्ता कीजिएगा और मुझे भी इनबॉक्स कीजिएगा। इस गाड़ी के हवाले से अपनी राय दीजिएगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टेक केयर। अल्लाह हाफिज़।